अब हम बात करेंगे कफ़ा डोमिनेंट नेचर की। कफ़ा डोमिनेंट नेचर वाले मोस्टली ओवरवेट रहते हैं और कुछ भी नहीं खाएं लेकिन तब भी वो ओवरवेट हो जाते हैं, मतलब पानी भी उनको घी की तरह लगता है, हम ये कह सकते हैं। और दूसरा, लेकिन वो माइंड से बहुत शार्प होते हैं, उनकी मेमोरी बहुत अच्छी होती है। लेकिन थोड़ा सा ये रहता है कि वो बहुत ज़्यादा मूडी होते हैं। अगर उनके मन में आ गया तो बहुत काम करेंगे, अगर मन में नहीं करना कुछ तो फिर कुछ नहीं करना, और कोई उनसे करा भी नहीं सकता। ये उनका मेन नेचर होता है टफ कफ़ा डोमिनेंट वालों का। और